الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. درس نمبر 4 میں آپ کا آج اسے خوش آمدید کہہ رہا ہوں. ہم درس نمبر 4 کو شروع کر رہے ہیں. ہم نے پچھلے 3 درسوں میں لیسنز میں ہم نے اسم کو پڑھا تھا اور کچھ جو ہے کچھ اور یعنی اس کا ہم نے اسم کی جو ہے اس میں نکرہ کو دیکھا تھا, اس کی علامت کیا ہوتی ہے جس کو میں نے اس وقت بتایا تنوین ہے, اور اس میں معرفہ کو پڑھا تھا اس کی علامت ہے اس کے ساتھ الفلام لگ جاتا ہے. پھر ہم نے یہ دیکھا تھا کہ الف جو ہے وہ حمزۃ الوصل ہے اور لام جو ہے وہ لام کب پڑھا جائے گا اور کب چھوڑا جائے گا, کب اس کو نہیں پڑھا جائے گا. لیکن ہم نے ایک چیز میں نے بتایا تھا کہ اسم جو ہے اسم کے اس آخری یہاں پر آپ فوکس کیجئے, یہ اسم جو ہے تو آئیے شروع کرتے ہیں ہم. یہ دیکھیے اسم البیتو, اصل ورڈ تھا بیتون, اصل ورڈ کیا تھا بیتون, اصل ورڈ تھا بیتون, بیتون کے یعنی اس میں نکرہ تھا عام احاؤس. جب ہم نے یہ بیتون جو ہے اس کے اوپر جو ہے تنوین تھی, اس تنوین از ایکول ٹو آر این, ٹھیک. لیکن جب ہمیں خاص بنانا ہے تو ہم اس سے یہ تنوین جو ہے ہٹائیں گے. جب ہم اس کے ساتھ الفلام لگائیں گے تو اس طرح الفلام لگائیں گے تو الفلام لگانے سے جو یہ تنوین ہے تنوین اس کی ہٹ جائے گی, دو پیش کے بدلے ایک ہی پیش رہے گا. تو اب یہ بن گیا البیتو البیتو. اب یہ ا اور این جو ہے یہ ڈیفینیٹ آرٹیکل بن جائیں گے, یعنی اب یہ رہے بنے گا دا ہاؤس, ٹھیک ہے, یہ بنے گا دا ہاؤس البیتو دا ہاؤس. یہ تو کلیئر ہو گیا تھا پچھلے لیسن میں. اب اس لیسن میں جو ہے ہمیں میں آپ کو سکھاؤں گا اعراب. کیا سکھاؤں گا؟ اعراب. یعنی اعراب بولتے ہیں کسی کلمے کے آخری حرف پر جو حرکت ہے, یعنی البیتو کا آخری حرف ہے تا, اس تا کے اوپر جو حرکت ہے یہ اعراب ہے. یہ حرکت چینج ہوتی جاتی ہے سینٹینس میں اس ورڈ کے استعمال ہونے سے, اس کی یعنی پوزیشن کیا رہے گی سینٹینس میں اس اعتبار سے اس کو چینج ہونا پڑتا ہے. اسم کے بارے میں ایک بات اب یاد رکھیے, اسم کا اعراب جو مطلب نارمل لیول ہے وہ پیش رہے گا, ٹھیک ہے, یعنی رفع رہے گا, اس کو رفع بولتے ہیں, ٹھیک ہے. لیکن جب اسم سے پہلے کوئی ایسی چیز ہو جو اس کو فت یعنی ناصب یعنی زبر یا زیر دے سکتا ہے تو اسم کا اعراب اسی کے اکارڈنگ ہو جائے گا. آج ہم وہی شروع کرنے جا رہے ہیں کہ کب کب اسم سے پہلے کوئی حرف آئے گا تو اسم کے نیچے زیر آئے گی. تو ہم اس کو فارملی شروع کر رہے ہیں. یہ دیکھیے البیتو البیتو, دس تو ٹاپ پیج تو, دس از امپورٹنٹ, دس از امپورٹنٹ البیتو, دس از امپورٹنٹ, اوکے. لیکن یہاں جب تھی آ گیا پہلے تو اس نے بن گیا بنایا تھل بائی تی, تھل بائی تی, تو بن گیا تی, تو بن گیا تھل بائی تی. اسی طرح سے یہاں آئیے میں اس کو واپس جو ہے میں اس کو تھوڑا سا زوم کر رہا ہوں, واپس لائیں گے ہم اس کو اپنی پوزیشن پہ. یہ دیکھیں آپ البیتو فل بیتے, البیتو فل بیتے, البیتو فل بیتے. ہاں المسجدو المسجد دو پھر مسجد. اب مسجد کا لاسٹ لیٹر ہے دال, دال کے اوپر پیش ہے. اب یہاں پھر آ گیا پہلے تو دال کے نیچے کس آ گئی, جب آ گئی پھر مسجد. المکتب ہو المکتب, مکتب کا لاسٹ لیٹر با ہے, یہاں پیش ہے یا زیر آ گئی المکتب, کیونکہ السریر ہو السریر, الا کی وجہ سے, فی کی وجہ سے, الا کی وجہ سے. یہ فی اور الا ہے کیا جس نے
इस्म का एराब चेंज कर दिया। ये फी और अला जो है ये हरूफी जारा में से हैं, हरूफी जारा यानी हरूफी जार सिंगुलर है और हरूफी जार आता है इसका प्लूरल, हरूफी जार सिंगुलर या हरूफी जार भी बोलते हैं। हरूफी जार मीन्स जो जो क्या दे, जो जर दे इसम को, यानी इसम का हर इसम का इसम के आखिरी हरफ पे जो पेश या जबर थी इसे पहले उसको ये जेर में चेंज करेगा। ये है हरफी जार, फी भी है अला भी है। हरफी जार बहुत से हैं लेकिन फिलहाल हम ये दो पढ़ रहे हैं, फी और अला। तो याद रखिए फी और अला जब भी किसी इस्म से पहले आते हैं तो वो इस इस्म को जेर वाला बना देते हैं, यानी इसको मजबूर बना देते हैं। तो यहाँ ये फी जो है इसको हम बोलेंगे ये हरफी जार है या हरफी जर है, और ये बैतुन जो है इसको बोलेंगे ये आप इस्म मजरूर है, इस्म मजरूर यानी जेर वाला इस्म, जर वाला इस्म। अब इस यानी इस्म जो है ये खत्म हो रहा है जेर पर, ठीक है। यहाँ भी अल मस्जिद इस्म है लेकिन फिर मस्जिद जब आएगा तो फी हरफी जर और अल मस्जिद जो है इस्म मजरूर बनेगा, ठीक है। तो दोनों मिलकर इन्होंने क्या बना दिया, इन्होंने मुरक्कब एक मुरक्कब बनाई, एक मुरक्कब एक कंस्ट्रक्शन। इस मुरक्कब को हम बोलते हैं मुरक्कब जारी। आप हम अभी जो है सिर्फ अल्फाज पढ़ रहे हैं, मैं सेंटेंसेस को भी ज्यादा टच नहीं कर रहा हूँ, इसलिए कि पहले अल्फाज थोड़ा जहन में राशिक हो जाए, इसके बाद मुरक्कबात, और फिर साथ साथ हम मुरक्कबात के साथ साथ हम जुमले भी पढ़ने शुरू करेंगे, ठीक है। सो मुरक्कब जारी मीन्स दैट मुरक्कब दैट कंस्ट्रक्शन दैट कंसिस्ट्स ऑफ टू वर्ड्स हरफिजार एंड इस्म मजरूर, फॉलोड बाय हरफिजार फॉलोड बाय इस्म दैट इज मजरूर, ये जेर वाला होता है। इस तरह अल-मक्तबि अस-सरीर अल-सरीरी, तो हमने दो हरफिजार पढ़े यहां। अब आप देखिए इसका इस लेसन का बा पार्ट, इस बा पार्ट में आप कुछ सेंटेंसेस देखेंगे, इन सेंटेंसेस को इसी हरफिजार और इस्म मजरूर के हवाले से आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा या सॉरी पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो आप देखिए आप हाँ ऐना मुहम्मद, ऐना से हम पूछते कहाँ है, व्हाई इज मुहम्मद, हुआ फिल गुरपति, ही हुआ फिल गुरपति, सो ही इज प्रोनाउन। तो आप पहला प्रोनाउन सीख रहे हैं ही मींस ही अरबी में हुआ, मोहम्मद मुजक्कर है तो हुआ लग गया, हुआ फिल गुरपति, ही इज प्रोनाउन ही। इसको आप किसी भी चीज के बारे में इंसान के बदले चीज या इंसान या हैवान के बदले इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। जैसे हम आगे देखेंगे वो आईना यासिर हो वही यासिर हुआ फिल हम्मामी, यासिर के बदले हुआ फिल हम्मामी, हम्माम मींस बाथरूम, ही इज इन द बाथरूम इन द वॉशरूम। वो आईना आमिना एंड वेयर इज आमिना, मोहम्मद और यासिर तो मुजक्कर थे आमिना बोनस है तो इसके बदले प्रोनाउन लगेगा हिया, यानी दूसरा प्रोनाउन आप सीख रहे हैं। दो प्रपोजिशन यानी दो हरफी जार और दो प्रोनाउन आप सीख रहे हैं, आईना आईना आमिना तो और आमिना कहाँ है, आमिना कहाँ है, हियर फिल मतबखे, शी इज इन द किचन, हियर मींस शी, हुआ मींस ही, हुआ फिल गुरफा, ही इज इन द रूम, हियर फिल मतबख, शी इज इन द किचन। वो आईना सआतो एंड वेयर इज द वॉच, मेरी घड़ी है घड़ी कहाँ है, वाई नो सातो हियर एन ए सरीर, इट इज ऑन द बेड नॉट शी इज ऑन द बेड, बिकॉज ये इंसान नहीं है ये चीज है, तो हम इट इस्तेमाल करेंगे, इट इज ऑन द बेड। सो आप लेसन खत्म कर रहे हैं, आप यहाँ लेसन में आपने दो हरफी जार सीखे और ये फायदा सीखा कि हरफी इस्म से पहले जब हरफी जार आ जाए तो वो इस्म को जेर वाला बना देता है यानी जर वाला बना देता है। और यहाँ हम दो प्रोनाउंस भी सीख रहे हैं हुआ और हिया, हुआ मीन्स ही, हिया मीन्स शी। अब आप आगे आइए अजीबन लसलत लाती है कि सवाल सवाल ये जवाब दीजिए, आइनल किताब, किताब कहाँ है, हुआ आइनल मकतब, इट इज ऑन द टेबल, आइनल आइनल किताब, वेयर इज द बुक, हुआ आइनल मकतब, इस सेंटेंस को हम पढ़ना भूल गए थे, वो ही हुआ आइनल मकतब, इट इज ऑन द टेबल, किताब हो सकता है अरबी में तो हम हुआ लगा रहे हैं,
सात बोनस है तो हम ही अलग रहे हैं। सो आई नाउ किता अभी मैं जवाब देने की कोशिश कर रही है हुआ अनल मक्ता वाइना मोहम्मद वाइ इज मोहम्मद हुआ फिल गुरफती हुआ फिल गुरफती। इसी तरह से ये दो तीन सवालात हैं जो आप खुद ही इस टेक्स्ट को जो है देखकर अपनी किताब पर जो है इनको कर सकते हैं। हम लेसन नंबर टू पे आएंगे जो मैंने कहा है एक बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज है जो इस किताब में रखी गई है इकरा वक्त रीड एंड राइट रीड एंड राइट मा जब्त अवाखिर कलिमात लेकिन अब कलिमात के आखिरी यानी ये कलिमात का आखिर जो है उसको जब्त करते हुए यानी उसके लास्ट पर जो है हरकत डालते हुए एराब डालते हुए सॉरी एराब यानी अल मदरसा इसम लिखा हुआ है ना लेकिन इस इसम से पहले कुछ नहीं है बाद में कुछ तो हम इसको पेश पढ़ेंगे। अगर ये अल्फ़ाम वाला है तो हम एक पेश पढ़ेंगे अगर अल्फ़ाम के बगैर है तो दो पेश अगर यहाँ अल्फ़ाम वाला है तो हम पढ़ेंगे अल मदरसा तू लेकिन फिर हम जा रहे हैं फिल मदरसा फिल बाई के अल बाई तू अल गुरफा तू अल हम्मामो फिल मतबखे इन द किचन अल मक्तबो टेबल अल मक्तबे ऑन द टेबल अल कुर्सी ऑन द चेयर असरीरो द बेड अल किताबे ऑन द बुक फिल मस्जिद इन द मॉस्क। अब आप इसी कायदे को इस्तेमाल करके ये सेंटेंस पढ़ने की कोशिश कीजिए एक वक्त ताकि आपके जहन नशीन हो जाए ये लेसन कि आप जो है विदाउट हरकत उसको कैसे मैंने आप पढ़ पाए। तालिब हमने पढ़ा स्टूडेंट को कहते हैं इल्ज़ाम लगा हुआ है इसके साथ सो हम पेश पढ़ेंगे एक पेश अतालिबो फिल जामिअति फी हर्फ जर है ठीक है यानी द स्टूडेंट इज इन द यूनिवर्सिटी अर्रजुलो फिल मस्जिद द मैन इज इन द मॉस्क अयना ताजिरो वेयर इज द मर्चेंट हुआ फिद दुकानी ही इज इन द शॉप अल कलमु मिन बश अल मक्तबी अला की वजह से मक्तब को जेर मिलेगी अल-कलमु अल-मक्तबी द पेन इज ऑन द टेबल अयना ज़ैनबु वेयर इज ज़ैनब हियर शी इज फिल गुरफती इन द रूम अयना अल-वर्क वेयर इज द पेपर ब्लैंक पेपर हुआ इट अल-मक्तबी ऑन द टेबल इट इज ऑन द टेबल ठीक है अयना अल-मुदर्रिस Where is the teacher? Huwa fil fasli. He is in the classroom. Ayna yasiru. Where is Yasir? Huwa fil mirhadi. He is in the lavatory. Wo jo hai lavatory mein hai. Ash-shamsu wal qamaru fi samai. The sun and the moon are fi samai in the skies. Man fil fasli, who is in the classroom? हाँ अब आप इस लेसन नंबर फोर में एक और चीज भी सीख रहे हैं वो इम्पोर्टेंट है नाम प्रॉपर नाम्स जैसे हामिदुन खालिदुन राशिदुन वगैरह ये प्रॉपर नाम्स जो है इनके साथ हम दो पेश पढ़ते हैं मुहम्मदुन खालिदुन हामिदुन यासिरुन अम्मारुन सईदुन अलीयुन अब्बासुन लेकिन इनके साथ वो कायदा इस्तेमाल नहीं होगा जो मैंने बताया था आपको कि जब एक कॉमन नाउन पे दो पेश लगते हैं तो उसका मीनिंग होता है ए बुक किताबुन ए बुक कलमुन ए पेन यहाँ है मुहम्मदुन इसका माने ये नहीं है ए मोहम्मद नो इसका माने सिर्फ मोहम्मद यासि खालिदुन मीन्स खालिद ये प्रॉपर नाम है सो वो कानून वो रूल वो ग्रामर का रूल जो आपने वहां पढ़ा जब आम नाउन के साथ हम दो पेश लगाते हैं तो वो इसमें नकरा बनता है लेकिन ये प्रॉपर नाउन है अरब के लोग जो है वो इसके साथ भी दो पेश इस्तेमाल करते हैं मुज़क्कर नाउन जो है उनकी अपनी जबान के तो उनके साथ दो पेश लगाते हैं लेकिन ये फिर भी प्रॉपर नाउन रहता
है। इसके अपोजिट में आप एक पॉइंट सीखने जा रहे हैं, वो क्या है? वो है औरतों के नाम, आमिनतो, ज़ैनबो, फातिमतो, मरियमो वगैरह। किसी पर भी आप दो पेज नहीं पढ़ेंगे, देखेंगे, क्योंकि ये जो है ये तनवीन कबूल नहीं करते हैं, ये तनवीन कबूल नहीं करते हैं। ये अरबी नाम जो है ना औरतों के, ये तनवीन कबूल नहीं करते हैं, ये तनवीन कबूल चाहे इनके आखिर पर बोलता हो या नहीं हो, जैसे ज़ैनब में नहीं है, मरियम में नहीं है, ठीक। और अगर हो तो आप देखेंगे कि ये अरब के लोग जो हैं ये सिर्फ इस पर एक ही पेज पढ़ते हैं, ये पढ़ते हैं ज़ैनबु, फातिमतु, मरियमु, आयशतु। तो जब मर्दों का नाम हो या मैस्कुलाइन नाम हो तो आप दो पेज पढ़ेंगे, लेकिन जब औरतों का नाम हो तो आप एक ही पेज पढ़ेंगे। जरा आप इस एक्सरसाइज को देखिए, आप कीजिए इकरा वक्त रीड एंड राइट, यानी मर्दों और औरतों के नाम जो है मिले हुए लिखे हैं, मिक्सड है। अब आपको खुद ही देखना पड़ेगा, हामिदुन मजा करने आया तो हम दो पेज पढ़ेंगे, हामिदुन, ज़ैनब ये लड़की का नाम है, ज़ैनब एक पेज, आमिनतु, अम्मारुन मुज़क्कर में है, सईदुन, लेकिन फातिमतु, मरियमु, अलीयुन, खालिदुन, अब्बासुन, लेकिन आयशतु, मुहम्मदुन, सफ़ियतु, खदीजा। तो ये है, यानी जब आप नाम या देखेंगे तो आप इनको देखेंगे कि ये जो है क्या नाम है, ये मर्दों के नाम जो दो पेज से पढ़ते हैं, यानी तनवीन से पढ़ते हैं, लेकिन औरत के नाम तनवीन से नहीं पढ़े जाते हैं। अब आप इस लेसन में बा पार्ट जो है यहाँ आप दो और चीज़ें सीख रहे हैं, ठीक। वहाँ हमने हर फिर जार में से दो पढ़ी थी, क्या? एक फी, दूसरा अला, फी और अला। यहाँ दो और प्रपोर्शन, दो और, मिन और इला, मिन मीन्स फ्रॉम, इला मीन्स टू या टुवर्ड, इला मीन्स टू या टुवर्ड, ठीक है। इल, इला मिन, मिन से इला मीन्स तरफ उर्दू में, ठीक है। अल बैतु मिन अल बैति, अल मस्जिदु इला अल मस्जिदि, ओके। अब ये पढ़िए आप, क्या नाम है सेंटेंसेस, अल मुदर्रिस टीचर पूछता है मिन ऐन अंता, आप कहां से हैं, मिन ऐन अंता, आप कहां से हैं, वेयर आर यू फ्रॉम, अना, मोहम्मद जवाब दे रहा है, अना मैं, अना यानी आप एक और प्रोनाउन पढ़ रहे हैं, आई, अना मीन्स आई, अना आई, मीन अलियाबान, आई एम फ्रॉम जापान, अलियाबान, जापान को क्या कहते हैं, याबान, अना मीन अलियाबान, आई एम फ्रॉम जापान। फिर टीचर पूछ रहा है वो मीन आईना अम्मारू, एंड वाई इज अम्मार फ्रॉम बमीन, आईना अम्मार, एंड वाई इज अम्मार फ्रॉम मोहम्मद जवाब दे रहा है, हुआ मीनसीनी, ही इज फ्रॉम चाइना, हुआ प्रणाम, हुआ मीनसीनी, ही इज फ्रॉम चाइना, अल मुदर्रिस तीसरा सवाल कर रहा है, वो मीन आईना हामिदुन, एंड वाई इज हामिद, हामिद वाई इज हामिद फ्रॉम, मोहम्मद जवाब दे रहा है, हुआ मीन अल हिंदी, ही इज फ्रॉम इंडिया, अल मुदर्रिस, आईना अब्बासु, वाई इज अब्बास, अब्बास कहाँ है, मोहम्मद जवाब दे रहा है, खाराजा, वो निकला, he has gone, हाँ, और सिंपल, he went, खाराजा, he went, वो चला गया, खाराजा, वो चला गया। ये पहला फेल है जो आप इस जबान इसमें पढ़ रहे हैं, लेकिन इसका इसके बाकी जो मुदायरा उजारा वगैरह वो हम इंशाल्लाह आगे पढ़ेंगे दूसरे बुक में। यहाँ आप सिर्फ इतना सीखें, खाराजा मीन वो निकला, ठीक। अल मुदर्रिस आईना ज़हबा, व्हेयर डिड ही गो, वो गया कहाँ, ज़हबा दूसरा फेल है जो पढ़ रहे हैं, नोट कीजिए, आईना ज़हबा, व्हेयर डिड ही गो, वो कहाँ गया, मोहम्मद, मोहम्मद जवाब दे रहा है, ज़हबा इलल मुदीर, ही वेंट टू द प्रिंसिपल, ही वेंट टू द अल मुदीर मींस प्रिंसिपल, अल मुदीर मींस ही वेंट टू द प्रिंसिपल, अल मुदर्रिस, व आईना ज़हबा अली, एंड व्हेयर डिड अली गो, अली कहाँ गया, मोहम्मद,
ज़हबा इलल मिरहाज़, ही वेंट टू द लेवेट्री, वो वॉशरूम चला गया, यहाँ लेटरूम चला गया है। अब आप तमरीन देखिए, ये तमरीन जो है पहली तमरीन इसकी, ये इसी लेसन पर है, आपको ऊपर वापस देखना पड़ेगा और फिर आप इसको कर पाएंगे। लेकिन मैं लेसन नंबर को, ये सवाल नंबर टू पे ला रहा हूँ आपको, फिर से पढ़िए। नाम दिए हुए हैं, ये इसमें आसमा लिखे गए हैं, कुछ आसमा तो बिल्कुल सिंपली लिखे गए हैं, कुछ आसमा ऐसे हैं जिनसे पहले आपने जर लगा है तो आपको उसको जेर वाला पढ़ना पड़ेगा। जैसे हमें इस तरह पढ़ूंगा, अलगुरफ तु मीनल गुरफ तो अलगुरफतु की ता जो है ये ता पेश वाली रहेगी, क्योंकि इससे पहले कुछ नहीं है जो इसको जेर देता, लेकिन यहाँ है मीनल गुरफ मीनल हम्मा में शबाश अल मिरहाज विदाउट हर फिजर लिखा गया है, अल मिरहाजो मीन्स द लेबोरेटरी, इलल मिरहाजी जेर वाला, अल यबनु जापान, अल फिलिपीन, द फिलिपाइंस है, फिलिपाइंस कंट्री का नाम, मीनल हिंदी फ्रॉम इंडिया, इलासीनी टू चाइना। ठीक है, अब आपने देखा कि आप जब भी इसम से पहले हर्फ जर हो तो उसको आप जेर वाला पढ़िए, अगर नहीं है तो आप उसको सिंपली पेश वाला पढ़िए। ठीक है, जब तक नहीं इसम से पहले कोई जेर देने वाला हर्फ हो है तो तब तक आप उसको पेश वाला पढ़ेंगे। अब ये सेंटेंस पढ़िए, एक और वक्त रीड एंड राइट, मीन आइन फातिमतु, फातिमा कहाँ से है, where is Fatima from, here mean al hindi, she is from india. Number 2, kharaja al mudarrisu, mudarris chala gaya, kharaja al nikla mean al first classroom se, wa aur zahaba ila al mudir, zahaba gaya ila al mudir principal ke paas, principal ki taraf, theek hai, ila minsta principal ki taraf, वो प्रिंसिपल की तरफ गया, यानी प्रिंसिपल के पास गया। ज़हबा अत्ताजीरो, द मर्चेंट वेंट, मर्चेंट जो है ताजिर गया, इला दुकान, दुकानदार, इला दुकान, दुकान, खराजा हामिदु, हामिद निकला, मिनल गुरफते कमरे से, वो ज़हबा इला हम्माम, वो हम्माम की तरफ गया, यानी हम्माम में गया, यानी वॉशरूम में गया। मन खरज मीनल फर्स्ट, क्लासरूम से कौन निकला, खरज अत्तालिबु मीनल मदरसती, खरज अत्तालिबु मीनल मदरसती, हां स्टूडेंट मदरसे से निकला, वा ओ सहाबा इला सूके, वो बाजार गया, खदीजा तो मीना सेनी, खदीजा चाइना से है, खदीजा इज फ्रॉम चाइना, वा खालिदुन, मैंने यहां खदीजा तो पढ़ा सिर्फ एक पेश, क्योंकि अभी हमने कायदा सीखा कि अरबी में जो औरतों के नाम है उनके ऊपर तनवीन नहीं आती है, लेकिन यहाँ मैं पढ़ूंगा खालिदुन, वो खालिदुन मिन अल-यापान एंड खालिद इज फ्रॉम जापान। ज़ा फिल फराग, क्वेश्चन नंबर 4 पर आइए, ज़ा फिल फराग, खाली जगह में रखे, फी मायरी हर्फ जर मुनासिबन, मुनासिब हर्फ जर जो आर जो मैंने दिए हुए हैं ब्रैकेट्स में, मीन इला फी व अला। अब आप पढ़िए अल किताबु, यानी पहला अल किताबु, फिर ब्लैंक हां बैल जैश अल मक्तब, हम क्या लिखेंगे, अल किताबु अल मक्तबी, ऑन द टेबल, द बुक इज ऑन द टेबल, अत्तालिबु डैश डैश अल फस्ल, अत्तालिबु फिल फस्ल इन द क्लासरूम, द स्टूडेंट इज इन द क्लासरूम। नंबर 3, ज़हबा हामिदुन, हामिद चला गया कहां, ज़हबा के साथ इला आता है, इलल जामियाती यूनिवर्सिटी, ही यानी हामिद वेंट टू द यूनिवर्सिटी, खराजल मुदीरो द प्रिंसिपल मूव आउट, मिनल मदरसा फ्रॉम द स्कूल, प्रिंसिपल स्कूल से, एक स्कूल मदरसे से निकला। नंबर 5, ज़हबा मुहम्मदुन
मोहम्मद चला गया कहाँ, डैश डैश असीन चाइना डैश डैश अलियाबान जापान, यानी मिनसीनी इन अलियाबान फ्रॉम चाइना टू जापान। मोहम्मद वेंट फ्रॉम चाइना टू जापान। इस अब आइए अल कलिमात अल जदीदा जो आपने इस लेसन में पढ़े, अल मदरसतु मीनस द स्कूल, अल फसलु द क्लासरूम, अल हम्मामु द वॉशरूम, अल मिलहादु द लेबोरेटरी, अल मतबखु द किचन, अल गुरफतु द रूम, अल जामियतु द यूनिवर्सिटी, अल सूकु द मार्केट, अल यापानु जापान, अल सीनु चाइना, अल हिंदु India, Al-Filippino, Philippines, Al-Mudiru, the principal, the director, the manager, Zahaba, he went to Kharaja, he went to Kharaja, he moved out, he went out. Phir kehta hai, fi, ala, min, ila, min hurufil jar, ye hurufi jar mein se hai, hurufi jar mein se, yani jab bhi किसी इसम पर दाखिल होंगे तो उसको क्या करेंगे, उसको उसको जेर वाला बनाएंगे। ठीक है, यहाँ पे हमारा लेसन नंबर ये जो है दर्स नंबर 4 कंप्लीट हो रहा है। तो इंशाल्लाह ताला हम अगले लेसन में हम इंशाल्लाह ताला फिर मिलेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि।